देख सकते हैं कितना बारिश हो रहा है यार। आपने मेरा एक और ब्लॉग देखा, उसमें भी बारिश हो रहा है। मतलब इतना बारिश जुलाई में हुआ है, मतलब इतना कड़कदार दिन हुआ भाई, इतना हो रहा है ना। और थैंक यू गाइस, आपने मेरे एक ब्लॉग में 10 लाइक करवा दिए, उसके लिए थैंक यू। जल्दी से आप बस 10 के लाइक करवा दीजिए। आपका सपोर्ट है तो सब हो जाएगा। आप मतलब आपका सपोर्ट होगा तो सब हो जाएगा। 10 के सब्सक्राइबर भी हो जाएगा, 10 मिलियन हो जाएगा। आपको घर दिख रहा होगा, मतलब आप बारिश हो रहा है कितना, हाँ रुक जाओ। ये तो कोई इधर दिख रहा है, इधर दिख रहा है, रुक जाओ। इधर दिख रहा है जहाँ पे ईटा रखा है, हाँ यहीं पे रुक जाओ यार। जहाँ पे ईटा रखे दिख रहा है आपको, इधर इस तरफ पानी भर गया, मतलब आप यहाँ से पानी भर गया है सब। आपको पता नहीं दिखाऊंगा कि नहीं, मतलब सोच सकते हैं कहाँ तक पानी भर गया। इसके तो कैसे मैं आपको बात सब के बारे